कोई अपना है। माँ तुम भी ना, जान ना पहचान, मैं तेरा मेहमान। आपको हर कोई अपना लगता है। चुप कर, कभी उसने सुन लिया तो। राधे राधे दोस्तों, आ गए दोस्तों हम एक नए वीडियो के साथ में। आपको ये दिख रहा होगा मदरबोर्ड, ये दोस्तों अकाई टीवी का मदरबोर्ड है। इसमें दोस्तों पावर सप्लाई और ऑडियो का प्रॉब्लम है। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं दोस्तों तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा दोस्तों, शेयर कीजिएगा। मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों, ये इसका टीवी दिख रहा होगा आपको अकाई का, और ये अकाई का ओरिजिनल है दोस्तों। आप ये देख सकते हैं इसका पिक्चर ट्यूब अकाई लिखा हुआ है, ये इसी का ओरिजिनल है। इसी टीवी में दोस्तों सामने कुछ लिखा और होता है और पिक्चर टीवी में कुछ और होता है। ये ओरिजिनल है दोस्तों, ओरिजिनल की यही पहचान है। यदि सेंसुई का टीवी है, यदि सेंसुई यहाँ लिखा हुआ है तो इसका मतलब ये टीवी ओरिजिनल सेंसुई का है। तो इसी तरह दोस्तों ये टीवी अकाई का है। माफ कीजिएगा। तो दोस्तों इसमें पावर सप्लाई की प्रॉब्लम है फिलहाल। तो आपको किस तरह से चेक करना है हम आपको बताने जा रहे हैं दोस्तों, कहाँ कहाँ चेक करना है। तो आपको फॉल्ट मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों हम इसे चेक करते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम इसे लगाएंगे सीरीज पर। तो दोस्तों हम लेते हैं मल्टीमीटर, आपको ये दिख रहा होगा मल्टीमीटर। तो मल्टीमीटर को हम फिलहाल यहाँ रख देते हैं। ये देखिए आपको दिखते कुछ इस तरह से। तो दोस्तों इसे हम करते हैं ऑन। ये देखिए इसे हमने ऑन कर दिया है। सबसे पहले हम रखेंगे दोस्तों इसे AC 770 की रेंज पर। ये देखिए 750 की रेंज पर। और सबसे पहले दोस्तों हम करेंगे मेन सप्लाई पे। देखिए यहाँ दोस्तों आप ये देख सकते हैं आ रहा है 236 वोल्ट। फिर यहाँ चेक करेंगे, यहाँ भी आ रहा है 236 वोल्ट। उसके बाद दोस्तों हम करेंगे यहाँ टेस्ट। ये देखिए यहाँ फिल्टर कॉइल लगा होता है यहाँ, ये देखिए यहाँ भी पावर आ रहा है। उसके बाद दोस्तों ये जो पॉइंट आपको दिख रहा होगा, ये देखिए ये जो पॉइंट आपको दिख रहा है, और ये तो हम एक सिरा यहाँ रखेंगे और एक सिरा यहाँ रखेंगे। तो यहाँ भी आ रहा है। उसके बाद यहाँ रखेंगे दोस्तों, यहाँ लगा हुआ है एक रेजिस्टेंस 5 वाट का। ये देखिए दोस्तों यहाँ नहीं आ रहा है, यहाँ आ रहा है और यहाँ वोल्टेज नहीं आ रहा है। इसका मतलब दोस्तों यहाँ जो रेजिस्टेंस लगा हुआ है ये ख़राब हो चुका है, शॉर्ट हो चुका है। तो चलिए हम यहाँ एक जम्फर मार देते हैं, उसके बाद हम वीडियो आगे बढ़ाते हैं दोस्तों। जम्फर के लिए दोस्तों आपको एक पतला सा वायर लेना है। देखिए मैंने कॉपर का एक पतला सा तार लिया है। अब इसे हम यहाँ सोल्डरिंग करेंगे। आप यदि रेजिस्टेंस को बदलना चाहते हैं दोस्तों रेजिस्टेंस बदल सकते हैं। यदि आपके पास नहीं है तो आप जम्फर मार सकते हैं कोई पतला तार से। ये देखिए तो हम फिलहाल अभी जम्फर मारेंगे। ये देखिए दोस्तों हमने जम्फर मार दिया और हम फिर सीरीज़ को ऑन करते हैं। देखिए दोस्तों ये सीरीज़ बल्ब जो है दोस्तों बहुत ही ग्लो कर रहा है, तेज जल रहा है। इसका मतलब कोई और सामान शॉर्ट है। चलिए इसे हम चेक करेंगे दोस्तों, कंटिन्यूटी रेंज पर लाएंगे हम इसे। ये देखिए और सबसे पहले दोस्तों हमें चेक करना पड़ेगा यहाँ जो डायोड लगा होता है 4 डायोड, उसे हम पहले चेक करेंगे। ये देखिए डायोड दोस्तों यदि शॉर्ट रहता है तो दोनों तरफ ही रेजिस्टेंस नहीं बताता, शॉर्टिंग बताता है। और सही रहेगा तो एक तरफ ही रेजिस्टेंस बताएगा, जैसे कि आप ये देख सकते हैं। ये देखिए रेजिस्टेंस बता रहा है दोस्तों 530-21। और यहाँ भी देखिए यहाँ भी रेजिस्टेंस आपको बताएगा सेम। और ये देखिए दोस्तों यहाँ भी आपको बता रहा है और यहाँ बताएगा। अब इसी को हम दोस्तों यदि उल्टा चेक करते हैं, ये देखिए उल्टा ही बता रहा है। लेकिन रेजिस्टेंस दोस्तों बताएगा तब उल्टा और सीधा में एक तरफ से बताएगा। जब हम रेजिस्टेंस को ओपन करके हम चेक करेंगे तभी एक तरफ से रेजिस्टेंस बताएगा और दूसरे तरफ से नहीं बताएगा। तो ये दोस्तों जो डायोड लगा हुआ है, डायोड तो ओके है। एक बार हम दोस्तों यहाँ जो आपको दिख रहा होगा इनपुट ट्रांजिस्टर जो कि 1802 का लगा होता है, उसे हम चेक करेंगे। ये देखिए पहले हम रखेंगे यहाँ एक सिरा, दूसरा सिरा दोस्तों यहाँ। ये देखिए दोस्तों आपको सीटी की आवाज़ आ रही होगी, इसका मतलब ये शॉर्ट है। इसको एक बार हम उल्टा चेक करेंगे। ये देखिए दोस्तों ये शॉर्ट है, तो इसे हम बदल कर देखेंगे दोस्तों। ये शॉर्ट है, बस आपको इसी तरह से चेक करना है। तो चलिए हम इसे चेंज कर देते हैं। आपको दोस्तों सोल्डरिंग निकालने के लिए कुछ इस तरह का अर्थिंग वायर आपको इस्तेमाल करना पड़ेगा। आप जो इसका जो सोल्डरिंग रिमूवर आता है वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन उससे अच्छा दोस्तों इसमें सोल्डरिंग निकलता है। देखिए दोस्तों हमने इसे निकाल दिया है। और यहाँ दोस्तों ट्रांजिस्टर नंबर C4460 है दोस्तों।
ये देखिए आपको दिख रहा होगा C4460। तो इसी नंबर का दोस्तों हम इसमें ट्रांजिस्टर लगाते हैं। यदि आप दोस्तों रिपेयरिंग करते हैं, जिस नंबर का ट्रांजिस्टर पहले से लगा हुआ है दोस्तों, उसी नंबर का ट्रांजिस्टर यूज़ करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। दूसरा ट्रांजिस्टर यूज़ करते हैं तो सपोर्ट करेगा और कितनी देर सपोर्ट करेगा उसका कोई भरोसा नहीं होता दोस्तों इलेक्ट्रॉनिक आइटम का। इसलिए आप जिस नंबर का लगा हुआ ट्रांजिस्टर उसी नंबर का आप इस्तेमाल करें। देखिए 4460। चलिए हम दूसरा इसमें डालते हैं। तो हमारे पास ये ट्रांजिस्टर आईसी वगैरह है, इसी के पास हम निकाले हैं। देखिए ये दूसरा पीस है 4460, ये देखिए। और ये रहा पुराना वाला, ये देखिए ये भी 4460 है दोस्तों, दोनों सेम नंबर का है 4460। तो हम इसको करते हैं फिटिंग इसमें। ये हमने फिटिंग कर दिया है इसमें, सोल्डरिंग कर देते हैं इसमें। एक्स्ट्रा जो हिस्सा है इस दोस्तों इसे हम काट देते हैं इससे। तो दोस्तों हमने इसे ऑन कर दिया है देखिए। और यहाँ का जो एलईडी देखिए दोस्तों ब्लिंक कर रहा है, ये देखिए दोस्तों एलईडी जल रहा है इसका। इसका मतलब ट्रांजिस्टर इसका शॉर्ट था, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें, सप्लाई काम कर रहा है दोस्तों इसका। और दोस्तों हम इसको मल्टीमीटर से इसका हम करेंगे इसका पावर चेक। तो सबसे पहले दोस्तों मल्टीमीटर हम अच्छे से रखते हैं, ये देखिए। हाँ देख सकते हैं, इसके रखते हैं 200 की रेंज पर। और एक हिस्सा हम रखेंगे दोस्तों ग्राउंड पर, आप ये देखिए। एक हिस्सा प्लेट के ग्राउंड पर रखेंगे और दूसरे हिस्से से हम करेंगे टेस्ट। ये देखिए 110 वोल्ट इसमें आ रहा है दोस्तों, इसका मतलब इसका पावर सप्लाई सही हो चुका है। ये देखिए 110 वोल्ट आ रहा है दोस्तों, सही बराबर इसका सप्लाई दोस्तों बन रहा है अभी देखिए। तो चलिए दोस्तों इसे हम करते हैं ऑन शॉर्ट करके। ये देखिए हमने इसे ऑन कर दिया है। और यहाँ का दोस्तों आप देख सकते हैं, यहाँ हल्का सा दोस्तों इसका जो EST है वो ग्लो कर रहा है, हल्का सा आपको इसको दिखाई नहीं देगा। हम दोस्तों इसको देखिए ये ऑन हो चुका है, ये देखिए दोस्तों थोड़ा धुंधला दिख रहा है दोस्तों टीवी। और यहाँ आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ
आईसी का ही प्रॉब्लम था। हम चलिए आवाज़ टेस्ट करते हैं एक बार। ये देखिए दोस्तों, देखिए बहुत ही तेज़ आवाज़ है दोस्तों। और ऑडियो का प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। ऑडियो में आईसी ख़राब था दोस्तों, जो कि ये वाला है, आप देख सकते हैं 7297। और पावर सप्लाई में दोस्तों ट्रांजिस्टर, इसका इनपुट ट्रांजिस्टर शॉर्ट था दोस्तों, 4460 यहाँ जो लगा होता है इनपुट ट्रांजिस्टर, वो शॉर्ट था। इसी वजह से यहाँ का रजिस्टेंस उड़ गया था। तो पावर सप्लाई भी बन चुका है। आप भी ऐसे ही रिपेयर कीजिएगा। कहाँ कहाँ टेस्ट करना है मैंने आपको बता दिया है दोस्तों, किस तरह टेस्ट करना है मैंने आपको बता दिया है। तो अपने कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। कुछ सीखने के लिए उम्मीद करता हूँ दोस्तों, इससे आपको बहुत मदद मिली होगी सीखने के लिए आप। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। आप सभी को राधे राधे दोस्तों। कोई अपना है। माँ तुम ही ना, जान ना पहचान, मैं तेरा मेहमान। आपको हर कोई अपना लगता है। चुप कर, कभी उसने सुन लिया तो